डॉक्टर साहब एक बात बताइए कि काफ़ी लोगों की क्वेरी रहती है कि उनको हिचकी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ती है। तो उसके लिए हम क्या घर में उपाय कर सकते हैं जिससे उनकी हिचकी ठीक हो जाए? ओके। जो हिचकी है ये बार बार रीअकर होती है, गैस्ट्रो रिफ्लक्स होता है ये मैक्सिमम पेशेंट्स को प्रॉब्लम रहती है कि जो इंडाइजेशन की वजह से हिचकी रीअकर करती है। मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी देने जा रहा हूँ। आपने क्या करना है, आपने लेनी है खजूर। जो खजूर होती है उसके बीज निकाल लेने हैं। जितने आपने खजूर के बीज लेने हैं उससे आधी आपने लेनी है काली मिर्ची। दोनों को पाउडर करके रख लेना है। आधा चम्मच सुबह, आधा शाम को पानी के साथ लेना शुरू कर दो। जो आपकी हिचकी की प्रॉब्लम है वो खत्म हो जाएगी। जो रीअक्रेंस होती है ना हिचकी की, वो सारी कवर हो जाएगी।